ولقد استولى القرآن بالذكر فهل من مدكر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وآتدنا لها رزقا كريما صدق الله العظيم. 21 پارے کے آخر میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ازواج مطہرات سے خطاب کا سلسلہ شروع ہوا، اور 22 پارے میں بھی تقریباً یہی تسلسل جاری ہے، اور ازواج مطہرات کو اللہ رب العالمین نے 22 پارے کی ابتدا میں بشارت مرحمت فرمائی اور فرمایا کہ تم میں سے جو اللہ اور اس کے رسول کی فرما بردار رہی اور نیک عمل کیے تو ہم اسے دگنا اجر عطا فرمائیں گے. نؤتها اجرها مرتين واعتدنا لها رزقا كريما، اور ان کے لیے یعنی ایک بہت اچھی روزی جنت میں تیار کی ہوئی ہے، یعنی جس نے نیک عمل کیے تو اس کے صلے میں جنت میں بہترین روزی کا اہتمام ہے اس کے لیے. پھر فرمایا کہ اے نبی کے گھرانے کی عورتوں، یہ بات تمہارے ذہن میں رہے کہ تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو. لستنک احد من النساء، تو اب اگر کوئی سائل تمہارے دروازے پہ آتا ہے اور تم سے کوئی بات کرنا چاہتا ہے تو اس سے گفتگو ترش ہو کر کرو، یعنی نرم روی اختیار نہ کرو، ترشی سے گفتگو کرو، کیونکہ بیمار دل بہت جلدی لالچ میں گرفتار ہو جاتے ہیں. یعنی آپ کا اپنا ذہن تو اپنی جگہ ہے، لیکن آپ کی نرم گفتگو سے جو یعنی سائل ہے، جو آیا ہوا ہے، اس کے دل میں کوئی بیماری نہ پیدا ہو جائے. اس لیے بظاہر یہی شو کیا جائے کہ آپ کی جو گفتگو ہے وہ ایسی ہے کہ کام کی گفتگو کر لی جائے، اور مطلب کی بات ہونے کے بعد پھر وہ گفتگو منقطع کر دی جائے. اور یہ بھی فرمائے وَقُلْنَا قَوْلًا مَعْرُوفًا، اور انہیں چاہیے کہ وہ اچھی گفتگو کریں. یعنی یہ نہیں ہے کہ آپ سوال کرنے والے سے ایسے گفتگو کریں کہ اس کی دل آزاری ہو، مطلب کی گفتگو کریں، اور گفتگو نرمی کے بغیر اور آج کے زبان میں جیسے کہتے ہیں ہم کہ ٹو دا پوائنٹ گفتگو کی جائے. یعنی اس میں جو مسلمانوں کے گھرانے کی خواتین ہیں ان کے لیے بھی یہ آداب اور ان کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. پھر فرمایا کہ انہیں چاہیے کہ وہ اپنے گھروں میں بیٹھے رہیں اور نماز پڑھیں، زکوٰۃ دیں، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں. اور پھر اللہ رب العالمین نے اپنی جیسے کہتے کہ مرضی جاری فرمائی اور اپنی مرضی کے مطابق اعلان فرمایا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، اللہ تو یہی ارادہ رکھتا ہے کہ اے اہل بیت نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تم سے ہر گندگی کو، ہر ناپاکی کو دور فرما دے اور تم سب کو بہترین طریقے سے پاک کر دے. پھر حکم دیا گیا کہ انہیں چاہیے یعنی اہل بیت کو کہ ان کے گھروں میں جو نازل ہوا ہے اس کی تلاوت کیا کریں، یعنی قرآن مجید کی تلاوت کیا کریں. اور من آیات اللہ والحکمہ، یعنی اللہ کے آیتوں میں سے آیات تلاوت کیا کریں، اور وہ جو نازل ہوا ہے وہ حکمت سے لبریز ہے. اللہ انتہائی لطف فرمانے والا اور انتہائی خبر رکھنے والا ہے. پھر اس لحاظ سے کہ مسلمان مردوں اور عورتوں کے
یعنی اوصاف بیان کیے گئے، اور یہ فرمایا گیا کہ بلحاظ عمل یہ سب برابر ہیں، یعنی یہاں پر یہ مسئلہ نہیں کہ کون عورت ہے کون مرد ہے، جس کا بھی عمل اس کرائٹیریا کے مطابق ہوگا، مثلا ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات، پھر فرمایا کہ یعنی اللہ کے فرما برداری کرنے والے اور فرما برداری کرنے والیاں، سچ بولنے والے سچ بولنے والیاں، روزہ رکھنے والے روزہ رکھنے والیاں، اللہ کا کثرت سے ذکر کرنے والے اور ذکر کرنے والیاں، یہ سب جو ہیں ان سب کے لیے اللہ نے مغفرت اور اجر عظیم تیار رکھا ہوا ہے آخرت میں. مطلب یہ کہ مرد و عورت سب کو اپنے اعمال کے مطابق صلہ عطا فرمائے گا. پھر حکم فرمایا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا حکم اگر کسی معاملے میں آ جائے تو پھر کسی مسلمان کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ اس حکم کے خلاف ورزی کرے، کیونکہ فیصلہ ہو گیا، اب آپ کا دل جو بھی چاہے آپ اس میں کچھ نہیں کر سکتے. اس فیصلے میں ترمیم انتہائی بدبختی اور انتہائی گناہ کی بات ہے. پھر حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ محترمہ کو، یعنی ان کے طلاق کا ذکر ہے، اور پھر نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم سے ان کے نکاح کا ذکر ہے، تاکہ مسلمانوں کو یہ سمجھا دیا جائے کہ منہ بولے بیٹوں کی بیویاں وہ نسبی بیٹوں کی طرح بہوئیں نہیں ہوتی، ان سے نکاح کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے متعلق کہ وہ تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، لیکن وہ اللہ کے رسول ہیں اور نبوت کو ختم کرنے والے ہیں، اللہ ہر شے کو جانتا ہے. پھر ایمان والوں کو مخاطب فرمایا، ایمان والوں اللہ کا کثرت سے ذکر کیا کرو اور صبح و شام کیا کرو، اور خوب، یعنی جیسے کہنا چاہیے کہ کثرت سے ذکر کرو. پھر فرمایا کہ وہی اللہ ہے جو تم پر رحمتیں بھیجتا ہے اور اس کے فرشتے بھی رحمت بھیجتے ہیں، تاکہ تم کو اندھیرے سے نکال کر اجالے یعنی نور کی طرف لے جائے، یعنی اللہ تمہیں لے جائے، اور وہ یعنی اللہ مومنین پر انتہائی رحیم ہے، رحم فرمانے والا ہے. پھر فرمایا کہ جب مومنین جنت میں جائیں گے اور جب ان کے اپنے پروردگار سے ملاقات ہوگی تو انہیں خوب تحیت ملے گی، وہاں پر انہیں خوب سلامیاں ملیں گی، اور ان کے لیے یعنی جیسے کہ کہ بہترین ادر تیار کیا گیا ہے. پھر جناب رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی فضیلت بیان فرمائی گئی کہ اے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ہم نے آپ کو شاہد اور مبشر یعنی خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کے بھیجا، اور آپ اللہ کی اجازت سے اس کی طرف بلانے والے ہیں، اور آپ سراج منیر ہیں، روشن چراغ ہیں، اور مومنین کو آپ یہ خوشخبری دے دیں کہ ان کے لیے اللہ کی جانب سے انتہائی فضل ہے. پھر مومنین سے فرمایا کہ یہ جو کافر ہیں اور جو منافقین ہیں، ان کی کسی بات میں اطاعت نہ کریں، ان کو اپنے حال پہ چھوڑ دیں، اللہ کو اپنا وکیل سمجھیں، وہی بہترین کارساز ہے. پھر ان عورتوں کا ذکر ہے جن کا نکاح تو ہو جائے لیکن وہ رخصت ہو کے نہ جائیں، اور رخصتی سے پہلے ان کے طلاق ہو جائے، تو فرمایا کہ ان کی عدت نہیں ہے، اور ان کے بارے میں یہ بھی حکم ہے کہ اگر مہر مقرر نہیں ہوا تھا تو کچھ نہ کچھ، یعنی ایک جوڑا کپڑا اور اس طرح کی چیزیں دے کر، یعنی کچھ نہ کچھ تحفہ دے کر انہیں رخصت کر دیا جائے، اور بغیر کسی بد اخلاقی کے انہیں جانے دیا جائے، کوئی رکاوٹ کھڑی نہ کی جائے ان کے لیے. اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی یعنی شادیوں کا ذکر ہے کہ حضور کے لیے کون کون سے رشتے حلال کیے گئے. پھر یہ بھی اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے لیے یعنی جو رشتے حلال ہیں ان کا ذکر ہے، اور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی یعنی جو کثرت ازدواج میں جو حکمتیں ہیں وہ بیان فرمائی گئیں. اور اس کے بعد پھر یعنی
जिसे अगले रुकों में जब हम आते हैं तो हमें जनाब रसालत नाब सल्लल्लाहु ताला वसल्लम के काशाने अकदस में दाखिले के आदाब बताए जाते हैं कि जब तुम्हें नबी करीम सल्लल्लाहु ताला वसल्लम के आस्थाने आलिया पर हाजिरी का मौका मिले तो उनके घर में बगैर इजाजत के दाखिल मत होना, और जब तुम्हें दावत में बुलाया जाए, खाने के लिए बुलाया जाए तो चले जाओ, और जब खाना खा चुको तो बाहर आ जाना, और ऐसा ना हो कि तुम्हारे नशस्त वहां तवील हो जाए और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला वसल्लम को तुम्हारे रवैये से तकलीफ हो। फिर ये कि हुजूर में चूंकि मरव्वत बहुत है तो हुजूर को इरशाद फरमाने में तो दिक्कत होगी, यानी हुजूर किसी बैठने वाले को उठाएंगे तो नहीं, मगर अल्लाह रब्बुल आलमीन वजाहत से बात इरशाद फरमा सकता है और फरमाता है कि तुम्हारे उस रवैये से हुजूर को तकलीफ पहुंच रही है, लिहाजा तुम्हारा यह रवैया नहीं होना चाहिए। असल में इन आयात के शान नुज़ूल के बारे में कोई खास वाकया है जिसके पस मंजर में ये बात बयान की जा रही है, हमें भी अपने दावतों में वैसे इन्हीं उसूलों का ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि खाने से पहले तो हम खाने के इंतजार में बैठते हैं, लेकिन खाने के बाद ये ना हो कि हम खाना हजम होने के इंतजार में बैठें और हमारी गुफ्तगू इतने तवील हो कि मेजबान अगर घर जाना भी चाहे या सोना बैठना चाहे तो ना बैठ सके। फिर अजवाज मुतहरात के मुतालिक फरमाया गया कि अगर उनसे कोई सवाल करो कभी तो पर्दे के पीछे से करना, और ये तुम्हारे लिए भी पाकीज़ा है, उनके लिए भी पाकीज़ा है। फिर फरमाया कि तुम में से किसी को ये जेब नहीं देता कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला वसल्लम की हयात ज़ाहिरी का सिलसिला मुनक़ता हो जाने के बाद उनकी अजवाज मुतहरात से निकाह के बारे में ख्याल भी करो, क्योंकि और ये हुक्म क़यामत तक के लिए, क्योंकि ये हुजूर के लिए ईज़ा का बायस है और अल्लाह के नज़दीक भी यकीन ऐसी बात बहुत बड़ी बात है जिससे हुजूर को ईज़ा पहुंचे। फिर फरमाया कि इन तुब्दु शैन और तुख्फू, तुम कोई चीज दिल में रखो या जाहिर करो, अल्लाह को वो सब मालूम है। उसके बाद फिर फरमाया कि अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं, तो ए ईमान वालो तुम भी हुजूर पर खूब दुरूद भेजो और खूब सलाम भेजो। अगली आयत में इरशाद फरमाया गया कि बेशक वो लोग जो अल्लाह और उसके रसूल को ईज़ा देते हैं उन पर दुनिया और आखरत में अल्लाह की लानत है और उन्हें तकलीफ दे अज़ाब में मुब्तला किया जाएगा, और बेशक जो मोमिनीन और मोमिनात को नाहक तकलीफ देते हैं उन्होंने भी, यानी उनके लिए भी दर्दनाक अज़ाब है, क्योंकि उन्होंने बहुत बड़ा गुनाह किया और उन्होंने मोमिनीन और मोमिनात पर बहतान लगाया, और ये एक बड़े गुनाह की बात है। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजवाज और आपकी साहबजादियों को यह हुक्म हुआ कि और मोमिनीन की औरतों को कि वो पर्दा किया करें, और पर्दे का तरीका बताया गया कि फिर उन्हें क्या करना चाहिए। फिर फरमाया कि मुनाफिकीन की परवाह ना की जाए और मुनाफिकीन को अपने हाल पर छोड़ दिया जाए, और मुनाफिकीन से जो ईज़ा पहुँच रही है इस पर भी सब्र किया जाए। मुनाफिकीन के बारे में फरमाया गया कि ये मलून है और ये जहाँ कहीं मिले उखज़ु कुत्तिलु तक्तीला, इनको कत्ल कर दो। फिर उसके बाद फरमाया कि ये लोग पूछते हैं क़यामत कब आएगी, तो आप फरमा दें कि क़यामत तो ज़रूर आएगी, लेकिन कब आएगी ये इल्म अल्लाह के पास है। يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا، کہ آپ یہ بتا دیں کہ قیامت تو واقع ہوگی، قیامت ہے بھی قریب میں، لیکن یہ ہے کہ کب آئے گی یہ اللہ ہی کے علم ہے۔ پھر فرمایا کہ بے شک اللہ نے کافروں پر لعنت کی ہے اور ان کے لیے عذاب سعیر تیار ہے، ये जहन्नम में हमेशा रहेंगे، ना वहां कोई इनका वली होगा ना ही कोई मददगार। फिर बेशक ये अपने सरदारों को जितने चाहे इल्जाम लगाते रहें, इनका कोई फायदा इन लोगों को हासिल नहीं होगा, और ये बेशक उनके लिए इन्हें दुगने तिगने अजाब की तमन्ना करेंगे, लेकिन और ये भी कहेंगे कि अल्लाह इन पर बड़ी लानत फरमा, लेकिन इससे क्या हासिल, इसलिए कि
अपने किए का इल्जाम दूसरे पर देने का क्या फायदा। फिर फरमाया कि देखो, तुम लोग उन लोगों की तरह मत हो जाना जिन्होंने हजरत मूसा को तकलीफ दी। हजरत मूसा पर इन लोगों ने जो इल्जाम लगाया था उससे तो वो बरी हो गए, और वो अल्लाह के नजदीक इंतहाई यानी अजीम शान मरतबे के मालिक थे। फिर ईमान वालों को हुक्म है कि ईमान वालों, अल्लाह से डरो और अच्छी बात किया करो, सीधी सीधी बात किया करो, और जो अपने आमाल को ठीक करेगा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके गुनाहों को बख्श देगा, और जिसने अल्लाह रसूल की इताअत की उसने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर ली। फिर फरमाया कि हमने यानी अपनी अमानत को आसमान पर पेश किया, जमीन पर पेश किया और पहाड़ों पर रखा, सबने उठाने से इनकार कर दिया। एक इंसान ऐसा था जिसने फौरी तौर पर ये जिम्मेदारी कबूल कर ली, तो फिर क्या हुआ? इंसान की दो खसूसियात बताई गई कि इंसान बड़ा जालिम है और इंसान बड़ा जाहिल है। फिर फरमाया कि अल्लाह मुनाफिकीन को अजाब देगा और मुनाफिकात को भी अजाब देगा, और लियाज़ब अल्लाहुल मुनाफिकीन वल मुनाफिकात, मुशरिक मर्दों मुशरिक औरतों को अजाब देगा और अल्लाह मोमिनीन की तरफ तवज्जो फरमाएगा, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। यहाँ सूरह अहज़ाब खत्म हो जाती है, फिर सूरह सबा शुरू होती है और उसका आगाज भी अल्हम्दुलिल्लाह से होता है। फरमाया कि हर तरह की हम्द उस अल्लाह के लिए है कि जो कुछ जमीन और आसमान में है सब उसका है, और आखिरत में हर हम्द उसके लिए है, और वो यानी गफूर है, वो रहीम है, गफूर है। फिर फरमाया कि वो जानता है जो जमीन में दाखिल होता है, जो जमीन से निकलता है, और वो जानता है कि आसमान से क्या उतरता है और क्या कुछ आसमान की तरफ जा रहा है। काफिर पूछते हैं कि कयामत कब आएगी? आप फरमाइए कि उसे आना तो है, लेकिन ये इंतजार, कुल बला व रब्बी लतअतीयन्नकुम, वो आएगी तो सही, लेकिन फिर वही बात कि ये अल्लाह के इल्म में है कि वो कब आएगी। और मतलब ये है कि उससे कोई चीज छुपी ही नहीं है, यानी हर छोटी और बड़ी शय उसके यहाँ एक किताब में लिखी है। यानी कयामत तो आएगी, और कयामत अगर आ गई तो खुद तुम्हारे लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि तुम्हें जो मोहलत मिली हुई है वो खत्म हो जाएगी। फिर क्या होगा? फिर ये होगा कि जहन्नमियों को जहन्नम और अहले ईमान को उनके अमल की वजह से जन्नत मिलेगी। फिर फरमाया कि ये कहते हैं कि हम तुम्हें ऐसे आदमी का पता ना बताएं जो हमसे मजाक करता है और ये कहता है कि हम मरने के बाद दोबारा जिंदा होंगे, और इन्नकुम लफी खल्किन जदीद, वो कहता है कि तुम्हारी खल्क जदीद होगी, दोबारा तुम पैदा होगे। फरमाया कि क्या उन्होंने गौर नहीं किया कि अगर हम चाहें तो इन्हें जमीन में धंसा दें, इन पे आसमान गिरा दें। फिर हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान का जिक्र है कि हमने हजरत दाऊद के हाथ में लोहा नरम कर दिया था ताकि वो जरा बनाए, और इससे लोगों ने ये निकाला कि दस्तकारी कोई बुरी बात नहीं है। फिर फरमाया कि हमने पहाड़ों को और परिंदों को हुक्म दिया था कि उनके साथ मिलकर तस्बीह किया करें, और आले दाऊद को हुक्म दिया कि नेक आमाल किया करें, और जो तुम करते हो हम उसे देख रहे हैं। फिर फरमाया कि हमने सुलेमान के ताबे हवा को कर दिया था, उनके ताबे जिन्नात भी थे और वो उनसे बड़े बड़े काम ले लिया करते थे। हजरते सुलेमान ने यानी बैतुल मुकद्दस की इमारत तामीर करने का इरादा किया, जिसकी बुनियाद हजरत दाऊद रख चुके थे, तो जिन्नों की मदद से ये तामीर शुरू हुई। और उसके बाद जब ये हजरत सुलेमान के विसाल का वक्त करीब आया तो आपने अल्लाह से दुआ की कि मेरी मौत को इन पे जाहिर ना करना, क्योंकि ये काम मुकम्मल हो जाए मेरी तमन्ना ये है। तो हजरत सुलेमान के मुतालिक कहा जाता है कि वो अपने ऐसा के सहारे से तकरीबन 1 बरस खड़े रहे। फिर जब ये काम मुकम्मल हो गया
दीमक ने बहुकम इलाही उस लकड़ी को असा को खा लिया, जिसकी वजह से हजरत सुलेमान का जिस्म मुबारक जमीन पर तशरीफ ले आया। और तब जिन्नों को यह पता चला कि हजरत सुलेमान विसाल फरमा गए हैं, तो फरमाया गया कि जिन्नों को अगर इल्म गैब होता तो फिर तो यह काम हो ही नहीं सकता था। और उसके बाद फरमाया कि वलकद सद्दका अलैहिम इब्लीस ज़न्नहु, कि इस बात की तस्दीक हो गई कि शैतान को यह गुमान था कि उसके ताबे कुछ लोग हो जाएंगे, लेकिन जो मोमिनीन का एक गिरोह था वो रह गया, उसने उसकी इत्तबा नहीं की। और इल्ला फरीकम मिनल मोमिनीन, उस पे इन्हें उस गिरोह मोमिनीन पर शैतान का काबू नहीं चला। फिर कुफार का ये कह के मजाक उड़ाया गया कि इनसे कहा जाएगा, आप इनसे कहिए कि ये अपने उन लोगों को बुलाएं जो वजों में खुद यानी ये समझते हैं कि ये बुत इनके लिए अल्लाह के शरीक का काम कर सकते हैं। फरमा कि तो किसी चीज के मालिक नहीं है, ना जमीन में ना आसमान में, और ना ही ये अल्लाह के किसी काम में खलल डाल सकते हैं, और ना ही ये अल्लाह के मददगार हैं। फिर फरमाया कि इनको किसी की शफात फायदा नहीं पहुंचाएगी, और यानी काफिरों को कोई शफात फायदा नहीं पहुंचाएगी, बेइज़्ने इलाही मोमिनीन को शफात फायदा पहुंचाएगी। उसके बाद फरमाया कि ए रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हमने आपको पूरे जहान के लिए बशीर व नज़ीर बना के भेजा, मगर अक्सर लोग ये नहीं जानते, ये चाहते हैं कि जो कुछ होना है वो आज ही हो जाए। कुल्लकुम मियाद यौम ला तस्ताखिरून, आप इनसे फरमा दें कि जब वो वक्त आ जाएगा तो फिर जरा सी भी देर नहीं होगी। मतलब ये है कि ना तकदीम होगी ना ताखिर होगी, बल्कि वो काम अपने वक्त पे होकर रहेगा। कुफार ये कहते हैं कि हम बिल्कुल ईमान नहीं लाएंगे इस कुरान पर, और ना ही उन किताबों पर जो इसके अलावा हैं। तो फरमाया गया कि इनको यानी इस कॉल की बड़ी मुश्किल उठानी पड़ेगी, इस कॉल के अपने ये जो कॉल इन्होंने कहा है तो इनको इस मामले में बड़ी मुश्किल होगी, क्योंकि ये अपने सरदारों से ये कहेंगे कयामत को कि अगर तुम ना होते तो हम मोमिन होते, तुम्हारे हुक्म की वजह से हम ईमान लाने से रुक गए। तो वो लोग इनसे कहेंगे कि हमने तुम्हें रोका थोड़ी था, तुम तो खुद कौम मुजरिमीन में से थे, इसलिए तुम ईमान नहीं लाए। तो जो कमजोर हैं वो कहेंगे अपने बड़ों से कि तुम्हारे जो रात दिन का मकर है इसकी वजह से हमें बड़ी मुसीबत थी। इस्तअमुरूना अन नकफरा बिल्लाहि व नजअल लहू अंदादा, कि तुम हमें हुक्म ये देते थे, जब तुम हमें ये हुक्म देते थे कि हम अल्लाह से कुफ्र करें और उसका साथी उसका शरीक माने, अब आज जो है यानी जब अजाब उनके सामने है तो आज इनके परेशानी का आलम क्या होगा, क्योंकि अब उनके गले में तौक होंगे और यही उनके अमाल की सजा होगी। फिर वो ये भी कहते थे यानी उनके बड़े कि हमें जब उनसे कहा जाता था कि देखो तुम ईमान ले आओ, यानी रसूल जब उन्हें पैगाम दिया करते थे कि ईमान ले आओ, तो वह कहा करते थे कि हमें कुछ नहीं होगा, हमारे पास बकसरत माल औलाद मौजूद हैं, तो हमें आजाद क्यों दिया जाएगा। फरमाया कि रिज्क की कुशादगी और तंगी ये अल्लाह के हाथ में है, लेकिन अक्सर लोगों को ये पता नहीं है, माल औलाद अल्लाह के कुर्ब का सबब नहीं हुआ करते, यानी कुफार के जो माल औलाद हैं वो उनके लिए अल्लाह के कुर्बत फराहम नहीं कर सकते। फिर फरमाया कि इल्ला मन ताबा, मगर जिसने तौबा की और ईमान ले आया तो उसके लिए जो जजा है वो बड़े कमाल की है, उसके लिए जन्नत है। यानी इसका मतलब यह है कि उसके लिए उसका माल औलाद भी फायदेमंद हो सकता है। फिर यानी सूरत का जैसे कहना चाहिए कि आखिरी रुकू शुरू होता है और फिर ये जो दावत तौहीद है ये आगे बढ़ती है, और इनको यानी गौर की दावत दी जाती है। और फरमाया कि तुम्हें उस दिन से डराया जाता है जब सख्त अजाब का सामना होगा, इन हुवा इल्ला नज़ीरुल लकुम बैने यदे अज़ाबिन शदीद, और फिर ये नहीं है कि मैं तुमसे कोई अजर मांग रहा हूं,
यानी ये होता है ना, एक तो कभी डरा के अजर मांगा जाए ताकि आप जो है डर के मारे पैसे दे दें कि लो हमारे जो अमाल हैं इनको इससे तब्दील कर दो। तो ऐसा नहीं है, मैं तुमसे अजर नहीं मांग रहा, मेरा अजर अल्लाह पर है और मैं तो सिर्फ तुम्हें डरा रहा हूं और मैं इस बात पे गवाह हूं। तो यानी इस तरह से सूरत का यहां पर यानी इन मजामीन के साथ सूरत का खात्मा होता है। तो असल में इस सूरत में भी सूरत हाल वही रही कि कयामत, तौहीद, सबूत रिसालत, इस पर दलाइल दिए गए। और उसके बाद सूरह फातिर शुरू हुई, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू होती है। फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह फातिर السماوات والارض, के तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए जिसने जमीन और आसमान को इब्तिदा से पैदा फरमाया। और उसके बाद फिर इंसान को इस बात से डराया कि शैतान तुम्हारा दुश्मन है, तो इसको अपना दुश्मन ही समझो, ये तुम्हें जो है वह जहन्नम की तरफ बुलाता है, तो इसकी बात ना मानो। और फिर भी अगर कोई बात ना माने तो ठीक है, पहले भी रसूलों को झुठलाया जा चुका है, तुम्हें अल्लाह ही की तरफ लौटना है। और फरमाया कि ऐ ईमान वालो, ऐ लोगो, और फरमाया कि ऐ लोगो तुम अल्लाह की नेमत को याद करो और ये बताओ कि अल्लाह के अलावा भी कोई पैदा करने वाला है। यानी ये सवाल वारिद फरमाया गया। फिर इसके बाद जो सूरत का दूसरा रुकू है उसमें इरशाद फरमाया गया कि अगर किसी बुरे इंसान को उसके बुरे आमाल खूबसूरत लगने लगें, वो उसको अच्छा समझे, तो आप इस पर अफसोस ना करें, आपको अफसोस नहीं होना चाहिए। क्यों? इसलिए कि वो अपने गुनाहों पर इसलिए खुश है कि अंजामे कार उसे इसकी सजा भुगतनी है। फइन अल्लाह युदिल्लु मन यशा व यहदी मन यशा, के अल्लाह जिसे चाहे गुमराह फरमाए, जिसे चाहे हिदायत दे। फला तजहब नफ्से का अलैहिम हसरात, आप अपने दिल में इन पे अफसोस ना करें, अल्लाह को खबर है कि वो क्या कर रहे हैं। फिर अल्लाह ने बताया कि हवाएं किस तरह चलती हैं, बादल कैसे चलते हैं, और इससे मुर्दा जमीन कैसे जिंदा होती है, और फाहना बिहिल अर्द बाद मौतिहा कजालिक नशूर, इसी तरह इंसानों का हशर भी होगा। और फिर फरमाया कि जैसे इज्जत चाहिए तो इज्जत तो अल्लाह के पास है, और ऊंचाई की तरफ, बुलंदी की तरफ अच्छी बातें ही जाया करती हैं और अमल सालेह जाया करता है। फिर उसके बाद फरमाया गया कि ये जो बुत हैं तुम्हारे, तुम इन्हें पुकार के देखो, इन तदउहुम ला यस्मउ दुआउकुम, कि तुम इन्हें पुकार के देखो, ये तुम्हारी पुकार नहीं सुनेंगे। वलौ समिउहु मस्तजाबू लकुम, और अगर सुन भी ली तो तुम्हें जवाब नहीं देंगे, यानी अव्वल तो तुम्हारी आवाज ही नहीं सुनेंगे, और अगर तुम्हारी आवाज इनके कानों में पहुंच भी गई तो जवाब नहीं देंगे। ये बात जहन नशीन रहे कि ऐसी बातों से औलिया कराम के खिलाफ गुफ्तगू करना गलत है, ये कुफ्फार के बुतों पर है मामला। और वो बुत क्या करेंगे, वजामल कयामत यकफुरू नबी शिर्किकुम, तुम्हारे कुफर से कयामत को अपनी बरात का इजहार करेंगे कि हमने नहीं कहा था कि ये काफिर हो जाएं। और अल्लाह जैसे खबर तुम्हें देता है ऐसी खबर तुम्हें कोई नहीं दे सकता। फिर फरमाया कि ए लोगो अंतमुल फकरा, तुम मोहताज हो अल्लाह की तरफ, और अल्लाह बेपरवाह है, काबिल तारीफ है, वो चाहे तो तुम्हारी जगह एक नई मखलूक लेके आ जाए, और अल्लाह को इस काम से कोई नहीं रोक सकता। फिर फरमाया कि अंधेरा उजाला वमा सबिल आमा वल बसीर, यानी नाबीना और देखने वाला, अंधेरा और उजाला ये सब जो है यानी साया और गर्मी, ये बराबर नहीं हो सकते। ये मिसाल दी असल में ईमान और कुफर को समझाने के लिए। फिर फरमाया कि आप यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप नज़ीर हैं, यानी डराने वाले हैं, और हमने बेशक आपको जो है वो डराने वाला बना के भेजा है, और आपसे पहले बहुत सारे जो डराने वाले हैं
वो हमने भेजे, व इम मिन उम्मतिन इल्ला खला फीहा नजीर, तो हुआ क्या, उनको बिल्कुल ऐसे ही झुटलाया गया जैसे आपको झुटलाया जा रहा है। तो फिर ये हुआ कि उन्हें जो है सख्त अजाब का सामना हुआ, और इन्हें, और बात है कि कयामत तक की मोहलत मिली हुई है। फिर अगले रुकों में रब ने फरमाया कि यानी अल्लाह से सिर्फ वही लोग डरते हैं जो इल्म रखते हैं, और बेशक वो जिन्होंने जो किताब की तलावत करते हैं और नमाज पढ़ते हैं और अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, तो वो लोग जो हैं यरजून तजारत लन तबूर, ऐसी तजारत की उम्मीद रखते हैं कि जिसमें नुकसान नहीं है, और ताकि उनको उसका अजर पूरा मिले और बल्कि ज्यादा मिले, और अल्लाह बख्शने वाला और कदर फरमाने वाला है। फिर फरमाए कि इसमें तीन तरह के लोग होते हैं, सुम्मा औरसन अल किताब अल्लज़ी नस्तफ़ैना मिन इबादिना, हमने अपने बंदों में से चुन करके जिनको वारिस बनाया, तो कुछ तो फमिनहुम ज़ालिमुन लिनफ़्सिही, कुछ तो जालिम हो गए, वमिनहुम मुक्तसिदुन, कुछ उसमें दरमियाना रहे, वमिनहुम साबिकुन बिल खैरात बिइज़्निल्लाह, और कुछ अल्लाह के हुक्म से नेकियों की तरफ सबकत करने वाले हो गए। फिर ये फरमाया कि कयामत के दिन जन्नती अर्ज करेंगे कि तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए जिसने जिसने हमसे गम को दूर फरमाया, और बेशक हमारे परवरदिगार बख्शने वाला है, कदर फरमाने वाला है। और कयामत के दिन कुफार से फरमाया जाएगा कि तुम्हारे पास तो डराने वाला आ गया था, तो अब तुम्हें किस बात की मोहलत दी जाए, फजूकू फमार जालिमीन मिन नसीर, यहां अजाब का मजा चखो, अब तुम्हारी मदद करने वाला कोई नहीं है। फिर फरमाया कि बेशक अल्लाह ही जानता है जो जमीन आसमानों में है, इन अल्लाह यालम गैब समावात वल अर्द, और वो जो तुम्हारे सीनों में उसे भी जानता है। फिर उसके बाद फरमाया कि इन अल्लाह युमसिकु समावात वल अर्द, ये जो जमीन और आसमान है अल्लाह ही से थामे हुए है, अगर वो ऐसे जायल फरमा दे तो गिर पड़ेगा। उसके बाद फरमाया कि अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन लोगों को उनके जरायम की बुनियाद पर पकड़ना शुरू कर दे, तो कोई भी जमीन में कोई जानदार ऐसा नहीं बचेगा जो यानी सही सालिम बच सके, हर एक की गिरफ्त हो जाएगी, और बेशक अल्लाह अपने बंदों को देख रहा है, यानी फइन्नल्लाह कान बिइबादिही बसीरा, बेशक अल्लाह अपने बंदों को देख रहा है। उसके बाद सूरह यासीन शरीफ का आगाज होता है, और इसका आगाज यासीन से होता है। फिर फरमाया कि वल कुरान अल हकीम, कसम है उस कुरान की जो हिकमत वाला है, कि बेशक आप अल्लाह के रसूलों में से हैं और आप सीधी राह पर हैं, और ये जो कुरान है ये अजीज रहीम यानी गालिब मेहरबान की तरफ से नाजिल किया हुआ है, और हमारा कौल अक्सरियत पर यानी वाकई हो गया कि वो ईमान नहीं लाएंगे, यानी ये जो अक्सरियत है जिनके सामने आप कुरान की तलावत फरमा रहे हैं, तो इनकी अक्सरियत ईमान नहीं लाएगी, और इनकी गर्दनों में टोक डाल दिए गए हैं, अगलालन टोक डाल दिए गए हैं, फहिया इल अज़कान, तो इनकी हालत ये है कि ये थोड़े के बल झुकते हुए कुछ देखना चाहें तो नहीं देख सकते, और वजअलना मिन बैन अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन, इनके सामने इनके पीछे दीवार बना दी गई है, फअग्शैनाहुम, हमने यानी जैसे कहना चाहिए कि इनके लिए आड़ कर दिया, पर्दा कर दिया है, फहुम ला यबसरून, तो अब ये कुछ नहीं देखते, यानी राह हक और इनके दरमियान एक रुकावट खड़ी हो गई है। और फिर फरमाया कि हर शय हमारे पास जो है कि किताब की सूरत में मौजूद है, यानी हर शय हमारे पास मौजूद है, हम हर शय को जानते हैं। इस बारे में गौर के इंतहाई अहम मकामात हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।